शहर के कोने में एक पुराना घर था जहां रात को कोई आवाज करता था, सीढ़ियां चढ़ो। एक व्लॉगर ने रिकॉर्ड करने की ठानी। कैमरे के साथ वो घर में गया। जैसे ही सीढ़ियां चढ़नी शुरू की, हर स्टेप पर किसी की सांसों की आवाज आने लगी। ऊपर एक दरवाजा था, जंग लगा, बंद। जैसे ही उसने खोला, भीतर उसका ही मरा हुआ शरीर पड़ा था और कैमरा खुद रिकॉर्ड कर रहा था। नीचे से फिर वही आवाज आई, सीढ़ियां चढ़ो। अब वो व्लॉगर कभी बाहर नहीं आया और उसके बाद जो हुआ, पार्ट 2 के लिए हमें सब्सक्राइब करें।